सो गाइस आप लोग देख रहे हैं जी सऊदी अरब में बारिश बहुत ज़बरदस्त हुआ आज। अभी भी बारिश थोड़ा थोड़ा करके हो रहे हैं। इससे पहले इतना बारिश हुआ, देखिए कैसे बारिश का पानी, देखिए कितना जम गया, कितना पानी जम गया, देखिए इतना पानी जम गया। देखिए गार्डन में सब पानी ही पानी है। तो मैं इस तरफ जाऊंगा अभी, उधर से घूम के आते हैं, नहीं तो बहुत पानी हुआ तब कहाँ से जाएंगे। मेरा एंड बारिश में चाय पीने में मज़ा ही कुछ अलग है। उस तो देख सकते हैं ये सब गाड़ी है, सब पानी भर गया देखिए। और मैं जा रहा हूँ अभी इस साइड में, गार्डन साइड में जाऊँगा, आप लोगों को दिखा रहा हूँ। बारिश एकदम हरा भरा हो गया। इस बारिश में आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी बारिश हुआ है। और 2 साल के बाद ये बारिश हुआ है, देख सकते हैं आप लोग। ये कितना अच्छा गार्डन हम लोगों को बनाए इधर। अरे बाप रे बाप, मज़ा आ गया दोस्त, मज़ा आ गया गाइस। देख सकते हैं आप लोग, अच्छा खासा बारिश हुआ है। देखिए कितना बादल, देखिए बादल कितना काला, एकदम अंधेरा हो है, छा गया आज बारिश में। बहुत खुश है, जब बहुत खुश हैं। ये बारिश हरदम नहीं आते, 2 साल की बाद बारिश हुआ। ये देखिए धनिया एकदम हरा भरा हो गया, धनिया है, देख सकते हैं आप लोग। ये हम लोग आबादी करते हैं, खेती बाड़ी कर लेते थोड़ा बहुत। देखिए साइड में देखिए तरबूज का झाड़ी है सब, ये जो झाड़ी है सब तरबूज का है। तरबूज हम खा लिया हम लोग। अभी निकल रहे हैं, नया नया निकल रहे हैं तरबूज। ये जो दिख रहा है आप लोग, ये बरबटी क्या है जो दिख रहे हैं, ये आम का पेड़ है। देखिए कितने अच्छे, एकदम ज़बरदस्त हरे भरे लग रहे हैं सब गार्डन में। साइड में देख सकते हैं आप लोग, ज़बरदस्त हुआ है। ये लोग सब वर्कर लोग काम कर रहे हैं अभी। हाँ इस साइड में काम हो रहा है। और देखिए गाइस हम लोग कहाँ बैठते हैं गार्डन में आके, जब भी कोई अकेला अकेला बैठना होता है तभी देखिए इस गार्डन में हम लोग बैठ जाते हैं सेपरेट के लिए। इधर गार्डन में सब गप्पे सप्पे लगाते हैं हम लोग, देख सकते हैं ज़बरदस्त एकदम गार्डन बने हैं हम लोग इधर बैठने के लिए। इधर रात को बैठने के लिए इधर लाइट वाइट लगा दिया सब हम लोगों ने। देखिए बारिश में चाय पीने में मज़ा ही कुछ अलग है दोस्तों। आज पकौड़ा हो जाता तो ज़बरदस्त मज़ा आ जाता। तो देख रहे गाइस, इधर से इधर देख लीजिए, और इधर छतरी वतरी हैं गाइस। मेरा मोबाइल भीग रहा है, पता नहीं ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए गाइस मैं ऑफ कर दूंगा अभी मोबाइल। तो गाइस बारिश थोड़ा तेज़ी से हो रहा है, तो मैं निकल जाऊंगा अभी यहाँ से, क्योंकि बारिश में भीगना नहीं, बुखार वुखार आ सकती शायद। तो देख रहे हो गाइस, ये जो रोड है, इधर देखिए वर्कर लोग से काम कर रहे हैं। ये सब मेरा वर्कर लोग है। ये अच्छा से कहाँ से प्लास्टिक है, जबरदस्त काम कर। गाइस आप लोग देख रहे हैं कितना अच्छी बारिश हो रहा है। देखिए गाइस फिर से आ गया बारिश, माशाल्लाह। मैं तो दौड़ के भाग जाऊंगा गाइस। ओह सो गाइस, यहाँ से हम लोग देख सकते हैं। तो गाइस आप लोग देख रहे हैं जो अभी चाय का बूंद भी गिर रहा है, पानी का बूंद भी गिर रहा है मेरे चाय में। तो गाइस आप लोग देख लिया, बहुत अच्छा से देख लिया होगा। ये सऊदी का बारिश है आज, तो मौका है, क्या चौका मार दिया, भाग जाते हैं।